हेलो फ्रेंड नमस्कार गुड मॉर्निंग मु प्रभाकर आपण देखुचंती ओडिया शक्ति टीवी आज 30 डिसेम्बर 2020 आज दिन 20 बड़ गुरुत्वपूर्ण लाटेस्ट न्यूज अपडेट पाई पारिबे। आजिर बड़ खबर जानबे स्कूल छात्र छात्री को 6 मासर सुखिला राशन दिया जिवो। ताहा सहित अन्य खबर रे चासी भाई मानकू मागणारे इंटरनेट सेवा देबे सरकार। ताहा सहित ट्रेन चलाचलर नियम परिवर्तन हैला। मोदी सरकार कले बड़ घोषणा। मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक बड़ अपडेट। से आपण को अनुरोध वीडियोटी 13 रु 14 मिनट पर्यंत देखंतु जहाद्वारा देश विदेश ठू आरंभ करी ओडिशार समस्त टॉप न्यूज अपडेट पाई परिबे। आपण को भल पाइबा देबे वीडियो को लाइक करिबे। तळे थिबा लाल कलर बटन टी को टच करी सब्सक्राइब करी पाखरे बेल बटन टी को टच करी ऑल नोटिफिकेशन ओके कर रखे जहा द्वारा सकाळर सब खबर जानि पारिबे। आजिर परवर्ती खबर राज्य सरकार को खुशी योजना पोर्टाल रखिबो नजर। सूचना अनुसार राज्य सरकार को खुशी योजनार सठिक कार्यकारिता उपरे नजर रखिबो ऑनलाइन पोर्टाल। एही पोर्टाल को उद्घाटन करिसंती मुख्य शासन सचिव प्रदीप्त महापात्र। खुशी योजना रे षष्ठ श्रेणी रु द्वादश श्रेणी पर्यंत सबु छात्री को मासिक 18 लेखाए मागणा सैनिटारी नैपकिन दिया जिवो बोली घोषणा करा जायछि। आजिर परवर्ती खबर गुजरात रो राजकोट रे नुआ एम्स रो भित्ति प्रस्तर स्थापन करिवे प्रधानमंत्री मोदी। सूचना अनुसार वीडियो कॉन्फ्रेंस जरिया 31 डिसेम्बर दिन गुजरात रो राजकोट रे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एम्स रो भित्ति प्रस्तर स्थापन करिवे बोली सूचना मिलिछि। आजिर परवर्ती खबर राज्य सरकार को मास्टर प्लान 600 कोटी टंका पांठी सहित नुआ रूप पाइब नंदनकानन। सूचना अनुसार भुवनेश्वर रे थिबा नंदनकानन प्राणी उद्यान रो विकास पाई राज्य सरकार 600 कोटी टंका पांठी सहित एक नुआ मास्टर प्लान प्रस्तुत करिथिबार सूचना मिलिछि। तो परवर्ती खबर आईपीएस अरुण बोथ्रा हेले अतिरिक्त पुलिस महानिर्देशक। सूचना अनुसार आईपीएस अरुण बोथ्रा को अतिरिक्त पुलिस महानिर्देशक पदवी को पदोन्नत करिसंती राज्य सरकार। नयागढ़ परी हत्याकांडर तदंत करुथिबा एसआईटी मुख्य हेले अतिरिक्त पुलिस महानिर्देशक। जीरो परवर्ती खबर जनवरी 26 रे दिल्ली रे हबा को थिबा परेड रे हब परिवर्तन मात्र 25,000 लोक रहिबे उपस्थित। सूचना अनुसार कोरोना काल रे चलित थर जनवरी 26 रे हबा को थिबा गणतंत्र दिवस परेड रे किछि परिवर्तन करा जायछि। कोविड-19 कारण परेड रे लंबा को कम करा जायछि। एथर परेड विजय चौक ठारू आरंभ होई नेशनल स्टेडियम पर्यंत रहिबो बोली सूचना मिलिछि। आजिर परवर्ती खबर जनवरी 1 रु पुणी बढ़िबो ब्रिटेन को विमान चलाचल कटकणा सूचना देले केंद्र मंत्री। सूचना अनुसार कोरोना भूताणुर नुआ स्ट्रेन ब्रिटेन ठाब हेबा परे विभिन्न देश सहित भारत मध्य विमान चलाचल उपरे कटकणा लगाइछि। ब्रिटेन को विमान यातायात 31 तारिख पर्यंत निषिद्ध करा जायथिबा बेले आगामी 1 तारिख रु पुणी थरे ब्रिटेन रु विमान चलाचल भारत को कटकणा लगा जिवो बोली सूचना मिलिछि। परवर्ती खबर भुवनेश्वर नुआ दिल्ली भुवनेश्वर राजधानी स्पेशल ट्रेन रो टाइमिंग बदलिला। सूचना अनुसार भुवनेश्वर नुआ दिल्ली भुवनेश्वर स्पेशल राजधानी एक्सप्रेस जनवरी 9 तारिख रु प्रति शनिवार भुवनेश्वर बाहरिबो। एही ट्रेन सकाळ 7:15 रे भुवनेश्वर छाड़िबो और निर्धारित दिन सकाळ 9:55 रे न्यू दिल्ली रे पहुंचिबो बोली सूचना मिलिछि। परवर्ती खबर राशन कार्ड धारी को ठकी दंड गणिले 261 दुकान। सूचना अनुसार राज्य सरकार द्वारा नियुक्ति पाइथिबा सुलभ मूल्य दुकान गुड़िक ओजन ओ मापरे ठकामी करी जरिमाना गणिचंती। यह द्वारा 261 सुलभ मूल्य दुकान गुड़िक ठारू 4,96,800 टंका जरिमाना आदाय करा जायछि बोली सूचना मिलिछि। आजिर परवर्ती खबर ओडिशा आसिला कोरोना वैक्सीन सरंजाम नुआ भाइरस विपज्जनक नुहे। सूचना अनुसार कोरोनार नुआ स्ट्रेन को आशंका लगी रही बेले ओडिशा को प्रथम दफारे 21 लाख सिरिंज सह
कोविड-19 टीकार सरंजाम आसी पहुंची बोली सूचना मिली। आजिर परवर्ती खबर चीन देखिबो भारतर ताकत सीमांत रे गर्जिब राफेल युद्ध विमान भारत फ्रांस मिली करिबे समराभ्यास। सूचना अनुसार पूर्व लद्दाख रे चीन सह चलिथिबा सीमा विवाद मध्य भारत फ्रांस रो वायुसेना आसंता वर्ष आरंभ करिबे मिलित समराभ्यास। भारतर सीमांतवर्ती अंचल रे भारत फ्रांस मध्य समराभ्यास हब बोली सूचना मिली। आजिर परवर्ती खबर एप्रिल रु ईएमआई पैठ रे आसीपारे समस्या। सूचना अनुसार आगामी वर्ष एप्रिल 2021 रु प्राइवेट कंपनी रे काम करुथिबा कर्मचारी टेक होम सैलरी कमिजिब। कारण कंपनी मानकु नुआ वेतन नियम अनुसार कर्मचारी सैलरी स्टॉक रे परिवर्तन करबाकू हब। नुआ वेतन नियम अनुसार कौनसी भी कर्मचारी भत्ता समुदाय पैठर 50% रु अधिक होई परिबो नाही बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर राज्य महिला कमिशनर निकट रे पहुंची निजर पक्ष रखिले केन्द्रापड़ा सांसद अनुभव महांती। सूचना अनुसार वर्षांक परे राज्य महिला कमिशनर निकट रे पहुंची केन्द्रापड़ा सांसद निजर पक्ष रखिचंती। कहिचंती जे मो विरोध रे अभियोग होईची, एणु मु सम्मान देई हाजर होई निजर पक्ष रखिली। एने गणमाध्यम अयोध्या प्रहसन करंतु नाही बोली अनुभव सूचना देइचंती। आजिर परवर्ती खबर भारत रे कोरोना रे एक मारात्मक भूताणु सृष्टि हबार आशंका रहिछि, विशेषज्ञ देले बड़ अपडेट। सूचना अनुसार भारत रे कोरोना भूताणुर एक मारात्मक रूपांतरण देखा जाई पारे। एहा ब्रिटेन रे देखा जाइथिबा कोरोना भूताणु तुलना रे अधिक मारात्मक हब बोली आशंका करिसंती भारतीय विशेषज्ञ माने। परवर्ती खबर आंदोलनकारी चाषी पाई मागणा रे इंटरनेट वाईफाई सुविधा देबे सरकार। सूचना अनुसार नुआ कृषि आईन को विरोध करी सिंधु सीमारे लक्ष लक्ष किसान भाई माने आंदोलन करुचंती। एपटे इंटरनेट रो असुविधार सम्मुखीन होइथिबारु दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल वर्तमान सुधा घोषणा करिसंती जे दिल्ली सीमारे थिबा चाषी भाई मानकु मागणा रे वाईफाई सेवा प्रदान करा जिवो। जीरो परवर्ती खबर पंजाब नेशनल बैंक ग्राहकों पाई खुशी खबर, एणिकी मोबाइल रु लॉक करि परिबे निजर डेबिट कार्ड। सूचना अनुसार पंजाब नेशनल बैंक ग्राहकों पैसा सुरक्षित रखिबा पाई खास फीचर आरंभ करा जाइछि। एहा सहायता रे आपण निजर डेबिट कार्ड लॉक करी एवं अधिक सुरक्षित रखि परिबे। एही सुविधा अनुसार पंजाब नेशनल बैंक ग्राहक निजर एटीएम कार्ड को बंद बा चालू करि परिबे। आजिर परवर्ती खबर आज पुणी ओडिशा रो 383 जन कोरोना आक्रांत आरोग्य लाभ करी घर को फेरिचंती। एहाकु मिसेई ओडिशा रे मोट सुस्थ संख्या 3,24,775 रे पहुंची। आजिर परवर्ती खबर माळमाळ सरकारी योजना किंतु लोक पाई बिलर चुआ पानी भरोसा सरकार कोटी कोटी टंका पानी रे पड़ुची। सूचना अनुसार मयूरभंज जिले में आज भी बहु गाँ अच्छी जोठी लोके टोपाए विशुद्ध पानीय जल पाई पारुनाहांती। सरकार माळमाळ योजना प्रस्तुत करिसंती, हेले प्रकृत रे यह ग्रामांचल रे पहुंची पारुनी। राज्य सरकार आदिवासी ठू आरंभ करी गरीब मानकु सुविधा रे पानी जोगाई देबा पाई कोटी कोटी टंका खर्च करथिले मध्य लोकंक पाखरे एहार सबु सुविधा मिली पारुनाही। आजिर परवर्ती खबर स्वास्थ्यगत कारण दर्शाई राजनैतिक दल न गढ़िबाकू घोषणा कले रजनीकांत। सूचना अनुसार राजनैतिक दल गढ़िबे नाही बोली घोषणा करने सह तांकर असुस्थताकू ईश्वरंकर सतर्कवाणी बोली सुपरस्टार रजनीकांत कहिसंती। परवर्ती खबर लोकंक सुरक्षा पाई नियम कड़ाकड़ी हब कहिले परिवहन मंत्री। सूचना अनुसार निशा सेवन करी गाड़ी चलाइबा, द्रुत गति और सीट बेल्ट न बांधिबा, हेलमेट न पिंधिबा भली कार्य जोगु राज्य रे अधिक दुर्घटना घटुची। सेथिपाई
राज्य सरकार वर्तमान सुधा नुआ वर्षरू गाड़ी चेकिंग बा ट्रैफिक नियम को कड़ाकड़ी करने को निर्देश देइचंती। परवर्ती खबर एलआईसी रे अस्त्रशस्त्र क्षेपणास्त्र एवं राडार मुतयन करिछि चीन आमे भी जवाब देबा को प्रस्तुत अछु बोली कहले भारतीय वायुसेना मुख्य। सूचना अनुसार दीर्घ दिन धरी भारत चीन मध्य विवाद जारी रही। एपरि स्थले चीन एलआईसी रे अस्त्रशस्त्र क्षेपणास्त्र को मुतयन करिछि। यह द्वारा भारतीय जवान माने चीन को मुंहतोड़ जवाब देबे बोली भारतीय वायुसेना मुख्य सूचना देइचंती। परवर्ती खबर वोडाफोन आइडिया न्यू ईयर ऑफर ग्राहकों को दउछि 50 GB मागणा डाटा। सूचना अनुसार जदि आपण वोडाफोन आइडिया ग्राहक आपणक पई खुशी खबर। न्यू ईयर ऑफर अनुसार वोडाफोन 50 GB डाटा मागणा दउछि। 1499 टंकार प्रीपेड प्लान रिचार्ज कले आपण को 50 GB मागणा डाटा मिलिबो बोली सूचना मिलिछि। आजिर परवर्ती खबर फेब्रुआरी रे खंडगिरी फ्लाईओवर ब्रिज उपरे गड़ीब गाड़ी जून सुधा संपूर्ण शेष हब निर्माण कार्य बोली सूचना मिलिछि। आजिर परवर्ती खबर जनवरी 5 रु खोलिब मयूरभंजर धर्मानुष्ठान कोविड कटकणा सहित भक्त माने दर्शन करि पारिबे बोली सूचना मिलिछि। परवर्ती खबर कटिला ऑस्ट्रेलिया खेलाड़ी मैच फी। सूचना अनुसार भारत ऑस्ट्रेलिया मध्य चलिथिबा द्वितीय टेस्ट रे ऑस्ट्रेलिया को परास्त करिछि भारत। सेपटे धीमा बोलिंग पाई ऑस्ट्रेलिया दल को दंडित करा जाइछि। एथि जोगु दलीय खेलाड़ी 40% मैच फी कट करा जाइछि बोली सूचना मिलिछि। आजिर परवर्ती खबर चीन कंपानी रो कोविड टीका उपरे भरोसा करि पारु नाही बंधु पाकिस्तान। सूचना अनुसार महामारी कोरोना पाई अमेरिका ठु आरंभ करी ब्रिटेन और रूसिया कोरोना टीकार प्रचार आरंभ करिसंती। सेपटे चीन रो कोरोना टीका को यूए को छाड़देले पाकिस्तान मध्य भरोसा करि पारु नथिबार सूचना मिलिछि। जीरो परवर्ती खबर अमेजन मेगा सैलरी डेज सेल स्मार्टफोन टीवी लैपटॉप एसी रे 1 जनवरी रु 40% रिहाती मिलिबो। सूचना अनुसार जदि आपण सस्तारे टीवी मोबाइल लैपटॉप किनिबा को चाहुचंती ताहाला आपनको पई बहुत बड़ खुशी खबर आसीछि। कारण अमेजन नुआ वर्षर प्रथम तारीख रु अर्थात 1 जनवरी रु मेगा सैलरी डे सेल को आरंभ करुछि। यह द्वारा आपण अधा दाम रे टीवी मोबाइल फ्रिज सबकिछि पाई पारिबे। परवर्ती खबर आज राज्य रे प्रबल रु अति प्रबल शीत अनुभूत हब। सूचना अनुसार आसंता 3 दिन पर्यंत ओडिशा रे प्रबल रु अति प्रबल ठंडा हब बोली पाणीपाग विभाग सूचना दिया जाइछि। जहा द्वारा ओडिशा रो 6टी जिल्ला रे तापमात्रा 10 डिग्री तले रहिथिबार सूचना मिलिछि। परवर्ती खबर मध्याह्न भोजन योजना रे 6 मासर सुखिला राशन देबे सरकार। सूचना अनुसार मुख्यमंत्री को बड़ घोषणा। मध्याह्न भोजन योजना रे पिला मानकु 6 मासर सुखिला राशन जोगाई देबाकू घोषणा करा जाइछि। कोरोना भाइरस संक्रमण कारण गत मार्च रु स्कूल बंद थिबारु एभली निष्पत्ति नैचंती दिल्ली सरकार। न्यूज़ टी संपूर्ण देखिथिबारु आपनको अशेष अशेष धन्यवाद। वीडियो को लाइक करी समस्त ओडिशावासी को शेयर करंतु। समस्ते आज सकाळर सब खबर जानि पारिबे।